अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, इस पहेली का जवाब दें। एक चिड़ियाघर में 41 जानवर थे और उनमें से 6 मर गए। आप ये बताएं कि चिड़ियाघर में बाकी कितने जानवर बचे। देखते हैं आप कितने ज़हीन है। 10 सेकंड में सही बता सकते हैं या नहीं। आपका टाइम शुरू होता है अब। दोस्तों, चिड़ियाघर में 41 ही जानवर बचे, क्योंकि मरे हुए जानवर भी तो चिड़ियाघर में है। दोस्तों, इस तस्वीर को ध्यान से देखें और बताएं इस तस्वीर में कितने जानवर हैं। देखते हैं आप 10 सेकंड में सही बता सकते हैं या नहीं। आपका टाइम शुरू होता है अब। दोस्तों, इस तस्वीर में 2 जानवर हैं, बतख और खरगोश। दोस्तों, इस पिक्चर को ध्यान से देखिए और बताएं इन तीनों में से खराटे कौन ले रहा है। ए वाला ले रहा है, बी वाला ले रहा है या फिर सी वाला ले रहा है। देखते हैं आप 10 सेकंड में सही बता सकते हैं या नहीं। आपका टाइम शुरू होता है अब। दोस्तों, इनमें से खराटे ए वाला ले रहा है, क्योंकि बी वाले ने अपने कानों पर तकिया रख लिया है, यानी इसे खराटों से तकलीफ हो रहा है। और सी वाले ने अपने कान में कुछ डाल लिया है, यानी इसे खराटे नहीं सुनाई दे रहे। और बचा ए वाला। ए वाला तो सुकून से सो रहा है, यानी ये खराटे ले रहा है। दोस्तों, इस तस्वीर को ध्यान से देखें और बताएं तीसरे नंबर पर कौन सा लाइन जाता है। ए वाला लाइन, बी वाला लाइन या फिर सी वाला लाइन। देखते हैं आप 10 सेकंड में सही बता सकते हैं या नहीं। आपका टाइम शुरू होता है अब। दोस्तों, तीसरे नंबर पर ए वाला लाइन जाता है। गाइस, इस तस्वीर को ध्यान से देखें और बताएं इस तस्वीर में कितने नंबर है। देखते हैं आपकी आंखें कितनी तेज है। आप 10 सेकंड में सही बता सकते हैं या नहीं। आपका टाइम शुरू होता है अब। दोस्तों, इस तस्वीर में 2 नंबर है, 6 और 2 यानी 62। दोस्तों, इस तस्वीर को ध्यान से देखें और KFC का मुख्तलिफ लोगो ढूंढ के दिखाएं। देखते हैं आप 10 सेकंड में मुख्तलिफ ढूंढ सकते हैं या नहीं। आपका टाइम शुरू होता है अब। दोस्तों, ये रहा वो KFC का मुख्तलिफ लोगो। गाइस, इस पिक्चर को ध्यान से देखें और बताएं इन कैदियों में से अमीर कैदी कौन है। ए वाला है, बी वाला है या फिर सी वाला है। देखते हैं हम 10 सेकंड में सही बता सकते हैं या नहीं। आपका टाइम शुरू होता है अब। दोस्तों, इनमें से अमीर है बी वाला, क्योंकि इसके पास एक सोने का चेन है।